नमस्कार दोस्तों। राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी एग्ज़ाम 2017 से रिलेटेड दो वीडियो मैं पहले अपलोड कर चुका हूं, जिनमें पहले वीडियो के अंदर मैंने राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी टाइपिंग और एफिशिएंसी टेस्ट के बारे में आपको जानकारी दी थी, और दूसरा वीडियो जो मैंने कल अपलोड किया था जिसके अंदर हमने एलडीसी एग्ज़ाम की एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में हमने डिस्कशन किया था। तो इस प्रकार आप दोनों वीडियो देख लीजिए ताकि आपको हाई कोर्ट एलडीसी एग्ज़ाम से रिलेटेड जो भी डाउट्स हैं, जो भी प्रॉब्लम्स हैं, जो भी आपके सवाल हैं, आपको उन दोनों वीडियो में उनके आंसर्स आपको मिल जाएंगे। तो इस प्रकार आप दोनों वीडियो चैनल को विज़िट करके देख सकते हैं। और आज का इस वीडियो को बनाने का मुख्य उद्देश्य टाइपिंग टेस्ट के अंदर एग्ज़ाम सेंटर के अंदर आपको जो कीबोर्ड दिया जाएगा उसके बारे में जानकारी देने देने से संबंधित ये वीडियो मैंने आज बनाया है, जिसके अंदर आपको एग्ज़ाम एग्ज़ाम में कौन सा कीबोर्ड मिलेगा और कीबोर्ड में कीज़ किस प्रकार होगी उसके बारे में इस वीडियो के माध्यम से आज हम जानेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको कुछ कीबोर्ड के पिक्स दिखाता हूँ। जैसा कि आप इस कीबोर्ड को ध्यान से देखेंगे और उसके बाद एक कीबोर्ड ये रहता है, और आप दोनों कीबोर्ड को देखकर कंपैरिजन करें कि दोनों में फ़र्क क्या है। तो इस प्रकार सबसे पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि आपको एग्ज़ाम में जो कीबोर्ड मिलेगा उसको रेमिंगटन कीबोर्ड के नाम से जाना जाता है। तो सीधी सी बात यही है, हमें यही ध्यान रखना है कि रेमिंगटन कीबोर्ड कौन सा होता है। जो जो रेमिंगटन कीबोर्ड होता है उसमें बैक स्पेस जो की होता है वो बड़ा होता है, और जो दूसरा कीबोर्ड होता है उसमें जो बैक स्पेस की है वो छोटा रहता है। तो ध्यान रखने वाली बात इतनी सी ही है, जिस जिस कीबोर्ड में बैक स्पेस की बड़ा होता है वो रेमिंगटन कीबोर्ड होता है। और उसके इस कीबोर्ड में जो दूसरी जो विशेष बात है जो हमें ध्यान रखनी है, जैसा कि आप देख रहे हैं कि बैक स्पेस के नीचे एक की है जिस पर अर्धविराम का चिन्ह है और स्लैश का चिन्ह है। ये की रेमिंगटन कीबोर्ड में आती है, और जो दूसरा कीबोर्ड होता है जिसमें एंटर की बड़ा रहता है उस वाले कीबोर्ड में ये बैक स्पेस के पास में ये की आती है। तो इस प्रकार दोनों कीबोर्ड में यही फ़र्क है। रेमिंगटन कीबोर्ड में बैक स्पेस बड़ा होता है और एंटर की छोटा होता है, और दूसरे कीबोर्ड में बैक स्पेस छोटा होता है और एंटर की बड़ा होता है, और जो अर्ध विराम का जो चिन्ह वाला की है वो बैक स्पेस के पास में आता है। तो इस प्रकार दोनों कीबोर्ड को आप देख सकते हैं और दोनों में फ़र्क जो डिफरेंस है वो देख सकते हैं आप। इस प्रकार आप इस दोनों के कंबाइंड पिक को देखकर भी कंपेयर कर सकते हैं। और इसके बारे में और अधिक जानकारी के लिए आप जिन्होंने राजस्थान आरपीएससी एलडीसी का एग्ज़ाम दिया था वहाँ पर भी रेमिंगटन कीबोर्ड ही टाइपिंग टेस्ट में दिया गया था। तो इस प्रकार आप जहाँ पर भी कोचिंग कर रहे हैं, आपके फैमिली में कोई है, आपके फ्रेंड है जिसने भी ये टेस्ट दिया था, तो आप उससे भी पूछ के दोनों में जो डिफरेंस है उसके बारे में कंफर्म कर सकते हैं। और इस प्रकार दोनों कीबोर्ड में से कौन सा कीबोर्ड एग्ज़ाम में आता है वो इस प्रकार जानकारी आप अपने कोचिंग इंस्टीट्यूट जहाँ से आप टाइपिंग सीख रहे हैं वहाँ से भी प्राप्त कर सकते हैं। और इसी प्रकार आपको जो एग्ज़ाम में जो कीबोर्ड मिलेगा वो रेमिंगटन कीबोर्ड ही मिलेगा। इसको इस बात को ध्यान रख के आप इसी पर टाइपिंग सीखें, ताकि जो बिना देखे एग्ज़ाम में टाइपिंग करते हैं उनको टाइपिंग से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम ना हो। इस प्रकार इसी कीबोर्ड पर अभी से प्रैक्टिस करें, जिससे वहाँ पर एग्ज़ाम में अगर दूसरा कीबोर्ड आ जाता है तो प्रॉब्लम क्रिएट ना हो। तो इस प्रकार रेमिंगटन कीबोर्ड पर ही अपनी प्रैक्टिस करें, और इसके बारे में जहाँ से आपको जानकारी मिल सके वहाँ से जानकारी
प्राप्त करें और इसको कंफर्म करें कि कौन सा कीबोर्ड मिलेगा। और इसी तरह से एक नए वीडियो और एक नई जानकारी के साथ आपसे जल्दी मुलाकात होगी। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ऑल द बेस्ट।